बस्मीम शाफ़ी अठरा का हमियों इलाज फ्री तबी मश्रा के लिए दिए गए नंबर्स पर कॉल करें नाजरीन इससे कबल हम अठरह अच्छा का हरबल इलाज पेश कर चुके हैं वो ज़रूर मुलाजा फरमाएँ हमारे उम्र भर के तजर्बात के मुताबिक अगर हरबल इलाज के साथ इलाज को भी मिला लिया जाए यानी एक साथ दोनों इलाज बक वक्त शुरू किए जाएँ तो बफजले खुदा हाथ दर्जा कामयाब नतज मिलते हैं अगर हमल ना ठहरता हो या अठरा अच्छा हो यानी बच्चे ज़ाय हो जाएं, चाँद माह का हमल गिर जाए या बीमार बच्चे पैदा हों और पैदाइश के चांद माह के बाद मर जाएं, तो ऐसी सूरत में सी पिया सी एम यानी लाख ताकत एक खुराक एक माह के वक्फ़ा से देते रहें जब बफदले खुदा हमल करार पा जाए तो इसके बाद सिर्फ एक खुराक दें और बंद कर दें मगर दर्ज धैल बायो नुस्खा जार पैक यानी बड़ी पैक में ख़रीदें सस्ता पड़ेगा किसी अच्छी लोकल फर्म का ख़रीदने वलायती की ज़रूरत नहीं है बहुत महंगी पड़ेगी। अमल के दौरान तकवीयत और इसके कायम रखने की खातर देते रहें कलकैरिया फास फेरम फास काली फ तीनों सिक्स एक्स में मिलाकर एक खुराक सुबह एक दोपहर एक शाम एक रात कुल चार खुराकें एक दिन में दें अगर हमल ना ठहरता हो या बार बार ज़ाया हो जाता हो इससे बफजल खुदा बहुत सी ख़वातीन को बहुत फ़ायदा हुआ मसलन खागसार के टोरंटो के क्लिनिक में एक ऐसी खतून को जो कैनेडा से इलाज करवा करवा के मायूस हो गई थी सेहतमंद और तेर उमर पाने वाले तदे उमर पाने वाली औलाद से अल्लाह तौल ने उनको नवाजा वो कैनेडा जैसे तरक्की याफ्तः मुल्क के डाक्टरों से इलाज करवा के आगे जा चुकी थी दूसरा नुस्ख़ा है सेबाइना थर्टी काली कॉब थर्टी से बहनाती तीस ताकत काली कर्प तीस ताकत एक ही शीशी में बनवा लें और एक खुराक तीन बार देते रहें अमल के दौरान मुसलसल देते रहें अमल के दौरान हमला की गजा अच्छी रखें जो मुकवी होने के साथ हल्की वजूद हजम हो हरे पत्ते वाली सब्जियां सलाद फल मुनासिब मेवाजात देसी अंडा दूध दही लस्सी मक्खन देसी चूजे का गोश्त ताज़ा सब्ज़ी के हमरा पकाकर मुनासब वर्जिश यानी चहल कदमी बहुत ज़रूरी है जो आखिर तक जारी रखें तफक्त तो और हम वाम से खुद को बचाएँ शरबत फलाद शरबत कैलशियम या इनकी गोलियाँ गोलिया बहुत मुफीद रहती हैं बच्चे पर बहुत अच्छा असर डालती हैं आयरन की कमी के लिए कैप्सूल फी फुलट बमा गोलियाँ बी बारह वाइटामिन बी बारह बी टवेल्व जिसको टैबलेट सयानों को कहा जाता है ये भी इस पे ज़रूरत इस्तेमाल कराते रहें इनशाला सेहतमंद बच्चा पैदा होगा बच्चे को भी मल्टी वाइटमिन और बी ट्वेल्व की गोलियाँ जिनका ऊपर हमने ज़िक्र किया है ये गोली का चौथा हिस्सा एक चम्मच पानी में हल करके देते रहें ब्लड प्रेशर और शुगर वक्तन फोक्ता चेक कराते रहें कब्ज़ ना होने दें हाँ आइंदा किसी प्रोग्राम में आसान डिलीवरी या आसान पैदाइशी बर्फ़ के लिए नुस्खा पेश करेंगे जो इनशा बहुत मुफीद साबित होगा नीज अगर ख़ुदाखास्चा कमज़ोर हो या मुख्तलफ आवार में मुबतला हो तो इससे इनशाला बहुत सेहतमंद और तंदरुस्त तोाना हो जाएगा